ये जो आपकी दवाई मैंने पी है कौन सी है ये? ब्रोंकोडिल। ब्रोंकोडिल भाई साहब बहुत बढ़िया दवाई है। मैं ऑपरेशन भी करा चुका हूँ इसका, अपना नाक का एक बार, साइनस का। साइनस का। अच्छा। 1.25 लाख रुपए लगे थे, लेकिन जब भी मैंने उसको भी ये कहा कि मैंने जी दोबारा हो जाए, बोले दोबारा की तो गारंटी है 3-4 साल बाद, 5 साल बाद हो जाएगा। हाँ। बट जब से मैंने 2-4 बार ही पी है दवाई, और काफ़ी लोगों को रिकमेंड भी करी दवाई। कैसे पी आपने ये दवाई? रात में जैसे आपने बताई थी, वही चूरन भी था और ये दवाई भी थी, रात को पी लेता था मैं गर्म पानी के साथ। अच्छा। और अब तो मुझे कोई दिक्कत होती नहीं, वरना कभी भी मेरी नाक कभी खुली नहीं खुली नहीं, नाक खुली नहीं। ऑपरेशन भी करवाया आपने? ऑपरेशन भी करा ली, उसके बाद भी नहीं खुली भाई साहब। ऑपरेशन के बाद भी नहीं खुली। और दिल्ली में कराया था मैंने, बालाजी एक्शन है हाँ। पश्चिम विहार में, 1.25 लाख रुपए लगे थे उसके अरे बाद। बाप रे। और मैंने उससे पूछा था अब तो नहीं होगा? हाँ। तो कह रही ये तो आपके प्रोसेस है, बनता रहेगा ये। हाँ, तो हमने ये तो निकाला है। ये तो हमने निकाला है जो जमा है। अब दिक्कत ये कि ये दोबारा से जनरेट ना हो। हाँ हाँ हाँ। ये तो प्रोसेस है, नेचुरल प्रोसेस है, बलगम जमेगा तो आपके जमेगा ही, लेकिन अब मेरे जमता ही नहीं जी। अच्छा अच्छा। तो आप दूसरों के लिए रिकमेंड करते हैं ये? बिल्कुल जी, बिल्कुल रिकमेंड करता हूँ मैं तो जी। बहुत परेशान था, बल्कि मेरे साली रहती है बॉम्बे में। अच्छा। मैंने उनको कई बार कोरियर कराई आपके यहाँ से लेके ये दवाई, और वो भी सेटिस्फाइड है। पता क्या है? चलिए, थैंक यू सर।